मॉर्निंग फ्रेंड्स, आई एम दिव्या सोनी एंड आज है हमारी छुट्टियों का पहला दिन और आज हम लोग जा रहे हैं कापचा के लेक फॉर अ 2 डे ट्रिप। तो चलो मेरे साथ। दीज आर द लेंसेज जो मैं यूज़ करती हूँ। सो डन विद द लेंसेज, बट अब मुझे काफ़ी चीज़ें मेरे साथ में रखनी भी है जो कल रात को मैं रखना भूल गई थी, जैसे कि मेरा लेंस, ऑफ कोर्स मेरे स्पेक्स एंड एक मिरर, लेंस सोल्यूशन। तो हम लोग सब घर से निकल चुके हैं, रेलवे स्टेशन जा रहे हैं एंड काफी मजा आने वाला है इस बार। साचे दरबार की जय। ये अलमाटी का रेलवे स्टेशन है, अलमाटी 2 रेलवे स्टेशन। यहाँ से हम लोग जाएंगे कापचा के। सारा हमारा सामान है और ये जो बैग्स है सारे टेंट के बैग्स है और ये रहे हमारे फ्रेंड्स। हेलो, चलो अब अंदर चलते हैं। ट्रेन में जाने से पहले आपको आपके बैग्स की चेकिंग करवानी होती है, तो यहाँ पे ये चेकिंग मशीन लगी हुई है ये, एंड यहाँ पे सिक्योरिटी चेक है। तो यहाँ से हम एंटर हुए थे एंड अंदर जो है काफ़ी वेंडिंग मशीन्स लगी हुई है। कॉफ़ी मशीन है यहाँ पे ये वाली, और ये वाली मशीन भी है यहाँ पे जो मोस्टली मैंने जापानीज़ व्लॉग्स में देखी, बट यहाँ पे भी है। बाकी अंदर से ये ऐसा है। आर्किटेक्चर काफ़ी अच्छा बना हुआ है यहाँ पे। तो यहाँ पे ऐसा शेड्यूल लगा रखा है कि कब कौन सी ट्रेन किस टाइम पे शेड्यूल होगी, क्या नंबर है उसका। ये रही ट्रेन। तो ये वाला जो कंपार्टमेंट है वो हमारा है, मैं दिखा देती हूँ अंदर से। लेट्स गो। ये एंट्रेंस है एंड ये वाला कंपार्टमेंट हमारा है। मतलब ट्रेन में फैसिलिटी काफ़ी अच्छी है, इवन सीट्स की क्वालिटी एंड लगेज रखने के लिए सामान भी ऊपर रख सकते हो आप। एंड आगे जाते हैं। ये पूरा एंड ये वॉशरूम है यहाँ पे। इवन वॉशरूम भी काफ़ी क्लीन है, काफ़ी साफ़ सुथरा वॉशरूम है यहाँ पे ट्रेन का। ट्रेन में पानी की फैसिलिटी भी काफ़ी अच्छी है, फ्री में यहाँ पे आप ले सकते हो पानी विदाउट पेइंग एनीथिंग। एंड अभी चलने का टाइम आ गया है। इट्स 10:40। हम लोग रवाना हो गए यहाँ से स्टेशन से। वैसे तो ट्रेन का डिपार्चर 10:30 का था, बट ठीक है 10 मिनट लेट है ट्रेन। तो यहाँ पे ये टीटी है जो हमारे चेक कर रहे हैं, टिकट्स पासपोर्ट वगैरह सब चेक कर रहे हैं। तो अभी हम लोग निकले हैं ट्रेन को एक्सप्लोर करने, कंपार्टमेंट्स देखने की क्या क्या है। काफ़ी अच्छी तरीके से बना रखा है ट्रेन को। तो इस टाइप की लॉबीज़ भी बनी हुई है जहाँ पे प्राइवेट कंपार्टमेंट्स हैं ऐसे, ये रूम्स वाले। यहाँ बाहर निकल के ये विंडो लॉबी के यहाँ पे स्टेशन का नाम, डेट और टाइम लिखा हुआ आता है। तो आप बाहर निकल के भी देख सकते हो कि कौन सा स्टेशन आया है, क्या टाइम है। कि बाहर ना ऐसे पानी की वाटर मशीन रख रखी है। ट्रेन में इतनी ज़्यादा सफाई है हर चीज़ में, इवन फैसिलिटीज़ भी बहुत अच्छी है, वॉशरूम्स भी बहुत अच्छे हैं यहाँ पे। हे गाइस, यहाँ का कैफेटेरिया है। आपको कुछ भी चाहिए है आप यहाँ ट्रेन में ही बैठ के खा पी सकते हो आराम से। कॉफ़ी है, ये है, सीट्स भी लगी हुई है यहाँ पे। एंजॉय विद द व्यू। यहाँ पे ये किचन है, इस साइड चलते हैं। तो ये डाइनिंग एरिया लग रहा है मुझे। हेलो, तो ये जो है यहाँ का मेन्यू है ऐसा, बेवरेजेस है, कॉफ़ी है। तो अभी हम लोग सेकंड स्टेशन से निकल चुके हैं और जा रहे हैं टूवर्ड्स कापचा के। 12:51 और हम लोग अभी स्टेशन पे आ गए हैं, कापचा के स्टेशन पे, और अब आगे जाते हैं। एवरीबडी इज़ हियर एंड गुड बाय टू दिस ट्रेन। Hey, woo! Hello. Hello. I'm from Kazakhstan. Oh, yeah. I'm from India. Putin. धूप काफ़ी ज़्यादा है, बट हवा इतनी अच्छी चल रही कि लग नहीं रहा है कि बहुत तीखी धूप है या कुछ। तो मौसम तो बहुत अच्छा है आज का। अब थोड़ा सा प्लान में चेंज है कि जो मेन बीच है यहाँ का वो कुछ 5 किलोमीटर दूर है जहाँ हम अभी हैं। तो हम बस का वेट करते हैं और फिर बस से जाएंगे। जो ब्राउन कलर का जो दिख रहा है ये है बस स्टॉप। तो फाइनली बस आ गई है
लेट्स गो। नॉर्मली जो हम लोग ये ओनायो कार्ड वालमार्ट में यूज़ करते थे वो यहाँ पे नहीं चलता है, तो उसके लिए यहाँ पे लोगों ने फैसिलिटी दे रखी है कि QR जो वहाँ पे लगा हुआ है वो आप स्कैन कर लो एंड यू कैन पे द रेंट। हम लोग लोकल से ये पूछ रहे हैं कि ये जो जगह है वो सेफ है या नहीं, तो ही सेइंग दैट द स्पेस इज एक्चुअली सेफ। ये जो आंटी यहाँ पे बैठी है वो कब से हमसे बात करने की कोशिश कर रही है कि तुम लोग कहाँ से आए हो, कहाँ जाना है तुमको, और ये हमको बता भी रही है कि हमको कहाँ पे उतरना है, नहीं उतरना है। तो रियली हेल्पफुल। जो आंटी है वो हमको बस में कह रही थी कि मैं लेके जाऊंगी तुमको बीच तक, तो अभी हम इनके पीछे पीछे जा रहे हैं। सो फाइनली हम लोग बीच पे आ चुके हैं। तो अभी हम लोग लगाने जा रहे हैं टेंट, क्योंकि हम रात को यहीं पे रुकने वाले हैं। आज काफ़ी भीड़ भी है यहाँ पे, स्पेशली उस जगह, तो हमने वहाँ पे हमारा टेंट नहीं लगाया है। आज हमने हमारा टेंट लगाया है इस जगह। ये रहे हमारे टेंट्स। तो फटाफट से एक बार चेंज कर लेते हैं, फिर उसके बाद पानी में जाएंगे। हमारा टेंट है, उसके अंदर हम सब रुके हुए। अदिति, शी इज ब्यूटी। हाय, हेलो। दिव्या, how are you feeling? तो अभी मैं और साक्षी यहाँ पे बैठे हुए थे, यहाँ बैठ के टैनिंग कर रहे हैं। यहाँ बैठने के बाद ना इतना सुकून, इतना अच्छा लग रहा है ना। अभी पहले मैं नहीं जा रही थी, मुझे पानी से डर तो नहीं लग रहा था, पर मैं नहीं जा रही थी कि मैं भीग हो जाऊंगी ये, पर फिर मुझे दिव्या खींच के ले गई, अब मैं पूरा भीग चुकी हूँ और अब मैं पानी के अंदर बैठी। अभी हम सब ने कपड़े चेंज कर लिए बिकॉज बहुत ज़्यादा गीले हो गए थे, बहुत ज़्यादा मिट्टी हो गई थी, बहुत इरिटेशन हो रही थी, तो एक बार सूखे कपड़े पहन लिए। अब देखते हैं आगे क्या करते हैं। शाम को हम लोग बॉनफायर करने वाले हैं। दूसरी साइड तो काफ़ी ज़्यादा भीड़ है। हम लोग अभी ऐसे ही घूम रहे थे, तो यहाँ पे काफ़ी लोग सन बाथ ले रहे हैं। गुड गुड गुड। अभी फिर से हम लोगों को भूख लग गई है, तो हम सब टेंट में एंड वी आर हैविंग सम पास्ता एंड चिप्स। तो यहाँ पे चल रहा है कबड्डी का मैच। तो अभी ये पुलिस आई है यहाँ पे, हमसे हमारा पासपोर्ट मांग रही है, लाइक जस्ट टू चेक कि आप सिर्फ पासपोर्ट कि ये लोग यहीं के हैं या कहाँ के हैं। यहाँ गेम चल रहा है और जो लोकल्स है वो खड़े होके देख रहे हैं, नोटिस कर रहे हैं कि हम किस टाइप का गेम खेल रहे हैं। सन धीरे धीरे सेट हो रहा है एंड काफ़ी सुंदर लग रहा है यार। गेटिंग डार्कर एंड डार्कर। 8 बज गए और अभी भी यहाँ पूरा उजाला ही है। उजाला है, प्लस काफी लोग अभी तक है। हमने सोचा नहीं था कि यार 8-9 बजे तक भी लोग रहेंगे, बट अभी तक है लोग यहाँ पे। पीछे देखो सनसेट कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। ये देखो पीछे सनसेट। तो हम अभी यहाँ बैठ के खा रहे हैं दाल मोठ नमकीन। सुंदर लग रहा है ये मून का जो रिफ्लेक्शन दिख रहा है यहाँ पे, इट्स सो मेस्मराइजिंग कि मैं क्या बताऊँ। मैं भाग के आई हूँ यहाँ पे कि मुझे ये कैप्चर करना ही है अभी। बहुत सुंदर है यार ये, और साथ में ये जो वेव्स की आवाज़ आ रही है, पीसफुल। क्या चल रहा है यहाँ पे? बॉनफायर। ये सीधी सी बात कर लो। तुमका पुनः चाहूं तुझे जैसे कोई होश वाले भी मदहोश आएंगे।
गाइस यहाँ पे है मून एंड यहाँ पे चल रही है फायर। तो यहाँ पे निकल चुका है गिटार। अभी हो रहे हैं 2:40। हमारी जो ट्रेन है वो 5 बजे की है एंड हमने सारे टेंट वगैरह जो है वो पैक कर दिए बिकॉज़ यहाँ से ट्रेन स्टेशन जाने में भी हमको ऑलमोस्ट 30 मिनट्स लगेंगे। सो लेट्स गो होम। अभी इस टाइम पे कोई बस अवेलेबल नहीं है एंड ना कोई टैक्सी अवेलेबल है, तो हम लोग बाय वॉक जा रहे हैं रेलवे स्टेशन तक। यहाँ से रेलवे स्टेशन कुछ 4.5 किलोमीटर्स है, तो हम सब लोग अभी पैदल जाएंगे। हम लोग भी अभी स्टेशन पे पहुँच गए हैं एंड 1 घंटा है अभी हमारे पास ट्रेन आने में, तो वेट करते हैं। मैं दिखाती हूँ, देखो ये रेलवे ट्रैक है। चलो तो अभी वेट करते हैं। सबकी हालत इतनी खस्ता हो गई है, हम लोग यहाँ ब्रिज पे लेटे हुए हैं सब लोग। नीचे तक देखो, ये यहाँ पे कोई सो रहा है, कोई यहाँ पे ऐसे बैठा हुआ है। आधे लोग यहाँ पे है, आगे हैं हाँ, और आधे पता नहीं कहाँ चले गए। सब लोग वेट कर रहे हैं कि ट्रेन आ जाए फिर चलते हैं। 1.5 घंटा का, 1 घंटा है ना, वेट करते हैं। फाइनली ट्रेन आ गई और हम लोग अब घर जाते हैं। चलो दिखाते हैं। घर पे आ गए हैं एंड बहुत ज़्यादा थकान हो रही है, तो अब मैं थोड़ी देर आराम से सोऊंगी बिकॉज रात को हम लोग बिल्कुल भी नहीं सोए थे। तो गुड बाय।